आयुर्वेदा में पान की पत्ती का काफ़ी महत्व है, जो प्राचीन काल से आयुर्वेदिक मेडिसिन के रूप में यूज़ होता है। सर्दियों के दिन में थ्रोट इन्फेक्शन, कफ, कोल्ड की समस्या बढ़ जाती है। आज हम लोग पान की पत्ती से इसका एक चमत्कारी उपाय आपके साथ बताने वाली हूँ। पान की पत्ती में एक लौंग, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, साथ ही साथ 3 से 4 काली मिर्च आप इसमें ले लीजिए, एक इलायची, और साथ ही साथ आप 1 चम्मच हनी के साथ आप इसमें डालकर इसे अच्छी तरह से मोड़कर आप इसे धीरे धीरे चबाइए और इसे कम से कम 20 से 25 मिनट तक चबाइए। इसे 2 से 3 बार यूज़ करने के बाद थ्रोट इन्फेक्शन, गले में खराश, कफ में काफ़ी आराम आएगा।